गुड इवनिंग दोस्तों, क्या हाल चाल है। चलिए मैं आज जा रहा हूँ अपने ऑर्गेनिक गार्डन में। वहाँ से मैं तोड़ के लाऊंगा बढ़िया से लेमन। तो देखते हैं कितने बढ़िया लेमन हो रहे हैं हमारे ऑर्गेनिक गार्डन में। सामने जो वाइट फ्लावर वाला आपको दिख रहा है ना, वो है प्लम का पेड़, यानी कि जो पहाड़ी में बोलते हैं ना पुलम, तो वो है। अभी उसके वाइट फ्लावर आ रखे हैं और बाद में यहाँ पर ढेर सारे प्लम होंगे। तो ये तोड़ लिए मैंने नींबू, वाह मज़ा आ गया। अब इसका मैं बनाऊंगा बढ़िया सा नींबू पानी, क्योंकि बहुत सारा रस इनमें है। तो छोटा सा ब्लॉग था मेरा, अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। खुश रहें, खुशियाँ बांटें। थैंक यू।